बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अरबाज़ फ़ारूक और ये है हमारा चैनल डेली हेल्थ रेमेडीज़। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन के बटन पर भी क्लिक करें ताकि नेक्स्ट आने वाली जो भी वीडियोज़ हैं उनकी अपडेट आपको मिल सके। आज हम इस वीडियो में आपको खांसी कंट्रोल करने के हवाले से बताएंगे। वो हज़रात जिनको खांसी है वो कौन सा कफ़ सिरप यूज़ करें उसके हवाले से हम आपको बताएंगे। तो इस वीडियो के बारे में तमाम इन्फॉर्मेशन जानने के लिए ज़रूरी है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें। तो आइए अब हम इस वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। एसिफाइल कफ़ सिरप हम आपको सजेस्ट करते हैं। एसिफाइल कफ़ सिरप एक बहुत ही ज़बरदस्त कफ़ सिरप है। इसका इस्तेमाल तरीका ये है कि आप इसको दिन में 3 दफ़ा यूज़ करेंगे। खाना खाने के बाद 2-2 चम्मच आप इसको ऐसे भी यानी कि 2 चम्मच ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं और इसको आप नीम गर्म पानी में भी मिक्स करके यूज़ कर सकते हैं। 2-2 चम्मच आप यानी कि नीम गर्म पानी में मिक्स करने का तरीक़ाकार ये है कि आप आधा कप जो है छोटा कप जो है आधा कप पानी का लेंगे और 2 चम्मच जो आप एसिफाइल सिरप के लेंगे और इसको आप मिक्स करके दिन में 3 दफ़ा यूज़ कर सकते हैं। ये कफ़ जो है हमें ज़्यादातर जो है चिकनाहट वाली चीज़ें हम यूज़ करते हैं उसकी वजह से हमें कफ़ हो जाती है। तो कभी जैसे मौसम चेंज होता है इंसान बाहर निकलता है अपनी केयर नहीं करता उसकी वजह से भी जो है हमें कभी कभी कफ़ हो जाती है। इसका जो है ये पैकिंग भी देख लें आप, ये देखें सील भी इसकी बंद है। आप जब भी कोई चीज़ ख़रीदा करें तो आप उसको अच्छी तरह चेक कर लिया करें। इसकी मार्केट प्राइस भी हम आपको दिखाते हैं। ये देखें यहाँ पर इसकी मार्केट प्राइस मेंशन है 72.83 इसकी मार्केट प्राइस है और इसकी एक्सपायरी डेट जो है वो भी यहाँ पर मेंशन है 12/2022। आप जब भी कोई चीज़ ख़रीदा करें उसकी एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक किया करें। बगैर एक्सपायरी डेट चेक किए आप कोई भी मेडिसिन मत ख़रीदा करें। एसिफाइल कफ़ सिरप एक बहुत ही ज़बरदस्त कफ़ सिरप है। ये जो है आपको खुश खांसी में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं और बलगमी खांसी में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। दिन में 3 दफ़ा आप इसको यूज़ करेंगे 2-2 चम्मच दिन में 3 दफ़ा। और हम आपको जो नॉलेज प्रोवाइड करेंगे हम आपको एज अ फार्मासिस्ट नॉलेज प्रोवाइड कर रहे हैं। आप जब भी कोई मेडिसिन यूज़ करना चाहें आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसर्न कर लें। बगैर डॉक्टर से कंसर्न कि आप कोई भी मेडिसिन मत ख़रीदा करें। और आखिर में आप हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।